बहनों, आज आप लोगों के लिए एलईडी लेके आया है। ये एलईडी कहीं भी फिट करेगा, ये सोलर से चार्ज हो जाएगा। इसका रिमोट भी है, रिमोट से भी कंट्रोल कर सकता है। जैसा सूरज खत्म हो जाएगा वो खुद ऑटोमेटिक चल जाएगा। आप कहीं भी एडजस्ट कर सकता है, कैसे भी लगा के किधर भी आप लगा सकता है। इसको एडजस्ट करके जैसा आपका मर्जी उस तरह एडजस्ट हो जाएगा। ये 55 दरम का है और सोलर पर चलता है। कहीं भी एडजस्ट करके कहीं भी लगाएगा। इसका अंदर अपना नट बोल्ट भी आते हैं, इसी से आप कहीं भी फिट करो और बिजली आप बचाओ। आपका बिजली बच जाएगा, चार्ज हो जाएगा, रात को चलेगा। रिमोट से भी कंट्रोल कर सकता है। थैंक यू।